हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल कृष्णा की प्यारी किचन। आज हम बनाने वाले हैं एकदम हेल्दी वेल्दी आंवला कैंडी, जो कि बच्चों को, बूढ़ों को, अरे बड़ों को, सबको बहुत पसंद आने वाली है। और बच्चों के लिए मैं इसलिए बोल रही हूँ स्पेशली क्योंकि बच्चे जो होते हैं ना वो मतलब टॉफ़ी वगैरह जैसे खाते हैं और नॉर्मली आंवला तो खाते नहीं है, तो इसी बहाने वो आंवला भी खाएंगे और उनको कैंडी का भी मज़ा आ जाएगा। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाइए। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है 300 ग्राम आंवला, और ये आंवला जो है आपको एकदम साफ़ सुथरे लेना है, बिल्कुल दाग धब्बे कुछ भी नहीं होना चाहिए। मैं एक ले लूँगी बर्तन, मतलब भगोना लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है पानी, और इनको हमें उबालना नहीं है, इनको हमें स्टीम करना है। उबालने से क्या होगा ना, इनके जो पोषक तत्व होंगे वो निकल जाएंगे, इसलिए हमें इनको स्टीम करना है। ये हमने एक जाली रख ली है, आपके पास अगर वो इडली बनाने वाला होता है ना, इडली मेकर, आप उसमें भी स्टीम कर सकते हैं। और ये मैंने सारे ऐसे रख दिए जाली के ऊपर, और ये मेरा भगोने में मैंने रखे, इसके ऊपर मैंने जाली रख दी है, और इसको एक डोंगा जो बोलते हैं ना उससे ढक दूँगी, जिससे मतलब एयर नहीं पास होनी चाहिए बिल्कुल भी, बस ऐसा बर्तन लेना है आपको। और इसको आप 10 मिनट के लिए ढक दीजिए। लीजिए 10 मिनट हो गए हैं, अब इनको हम देख लेते हैं ये अभी पक गए हैं या नहीं। तो ये देखिए आंवले से एकदम कलियां निकल के अलग अलग हो गई हैं। अब हमारे आंवला रेडी हो गए हैं। इनको आप पहले निकाल लीजिए और बस उसके बाद कर लीजिए ठंडा, और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो उसके बाद हमें इनको पीसना है। लीजिए आंवले हमारे हो गए हैं ठंडे। अब इनको हम ऐसे, इनकी कलियां जो है ना, इनको निकाल लेंगे चाकू की सहायता से, हाथ से, जैसे भी आपको ठीक लगे इनको निकाल लीजिए। और लीजिए ये मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल लिए हैं सारे। इसमें मैंने चीनी पहले पीसी थी, और ये मैंने अदरक लिया है, यहाँ पे 2 इंच अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो कुचल, मतलब पत्थर से किसी से कुचल के वैसे डाल दीजिए। और साथ ही में हम डालेंगे 1 चम्मच नमक, पूरा 1 टीस्पून फुल है एकदम, और इसको कर देंगे बंद। और ध्यान रखना है इसमें पानी बिल्कुल नहीं मिलाना है, बिना पानी का हमें इसको पीसना है, और इसको हम पलट लेंगे। और अगर आपका आंवला सूखा है या फिर क्वांटिटी कम है तो आप उसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमें बाद में भी चीनी मिलाना है। तो चलिए चलते हैं अब कढ़ाई की तरफ। ये हमारी कढ़ाई थोड़ा सा मैंने गरम की है, और इसमें हम पलट लेंगे। ये 2 कप पूरा बैटर है, 2 कप एकदम नाप के, और इसी में हम जितना हमारा बैटर है ना ये मिक्स, मतलब उतने ही हमें इसमें चीनी ऐड करनी है। तो ये इस कप से मैंने, ये 2 कप है मेरा बैटर, और 2 कप ही हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। जितना हमारा होगा मिक्स उतना ही हमको चीनी ऐड करना है। और हमें ध्यान रखना है कि हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो ही पकाना है, ज़्यादा तेज़ पे नहीं पकाएंगे हम। तेज़ पर पकाने से क्या होगा, स्वाद खराब होगा, और जो वो जलना शुरू हो जाएगा, और जो चीनी है वो चाशनी में कन्वर्ट होना तुरंत शुरू हो जाए। इसलिए हमें बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है, मीडियम टू लो ही पकाना है। तो अभी आप इसमें पका लीजिए धीमी आंच पे, करीब 10 मिनट लगेंगे। तो और ये चीनी हमारी मेल्ट हो जाएगी ना, तो ये देखिए ऐसी स्टेज पे आ जाएगी। ये 5 मिनट के बाद की कंडीशन है इसकी। ये हमारी चीनी मेल्ट हो गई, और ये देखिए मैंने कढ़ाई चेंज कर ली, इसलिए क्योंकि वो मेरी सिल्वर की कढ़ाई मुझे इमरजेंसी में यूज करनी पड़ी। वैसे लोहे की कढ़ाई ठीक रहती, इससे हमें आयरन भी मिलता है, और आंवले में भी साथ में आयरन है। तो लीजिए 5 मिनट बाद टोटल 10 मिनट हो गए हैं, और अभी काफ़ी थिक हो गया है। और अब हम इसमें मिला लेंगे कॉर्नफ्लोर या कॉर्न स्टार्च। तो 1 टीस्पून मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, और इसमें 1 टेबल स्पून मैंने पानी ऐड किया है। पानी हमें ज़्यादा नहीं मिलाना है, नहीं तो ये पतला हो जाएगा और कुक करने में टाइम भी लगेगा। तो हम इसमें ऐड कर देंगे, तो इससे थोड़ा थिक और हो जाएगा मिक्स। और साथ ही में हम इसमें मिला देंगे 1 छोटा साइज का नींबू।
तो इसको मैंने कट करके और नींबू निचोड़ने वाली मशीन से ऐसे निकाल लिया है। आप चाहें तो कि छन्नी में डाल के और निकाल लीजिए, जिससे किसी बीज नहीं जाने चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखना है। और इससे क्या होगा, जो चीनी है वो क्रिस्टल नहीं होगी, नींबू को हम इसलिए मिला रहे हैं। इसको आप इस तरह से ज़रूर बनाइए, ये बच्चों बूढ़ों सबको बहुत फ़ायदा करने वाला है, क्योंकि इसमें मैंने जिंजर भी डाला है, तो चटपटा खट्टा मीठा चीनी भी पड़ी हुई है, तो सारा स्वाद इसमें आने वाला है। और अब हम इसमें घी ऐड कर देंगे, इससे क्या होगा, शाइनिंग आएगी इसमें। तो हम इसमें घी ऐड कर देंगे और घी ऐड करने के बाद हम इसको 3 मिनट और चला लेंगे, जिससे कि इसकी थिकनेस और अच्छी हो जाए। हमें इसको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से थिक करना है। और आफ्टर 3 मिनट देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ये हो गई है, मतलब कढ़ाई को छोड़ देता है मिक्स, तो बस हो गया है समझो। और नहीं समझ में आ रहा है तो मैं एक टिप बताती हूँ। एक बाउल में ले लीजिए थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा ½ टीस्पून ऐसे मिक्स निकालिए और उसमें डाल दीजिए पानी में। 1 सेकंड के लिए 2 सेकंड के लिए इसमें पानी में छोड़ दीजिए। और अगर ये फैल रहा है तो समझिए नहीं हुआ है, और अगर नहीं फैल रहा है और ऐसे लड्डू सा बंध रहा है, ये देखिए गुलगुला आप बांध के देखिए और ये बंध रहा है, तो बस अब आप समझ लीजिए परफेक्ट एकदम बन के रेडी हो गया है। ये पलटने की स्टेज में हमारा मिक्स रेडी हो गया। तो बस गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और अब इसको हम पलट लेते हैं। पलटने के लिए करना क्या है, आपको एक लेना है बटर पेपर या फिर ट्रे, किसी पर भी आप कर लीजिए। इस पे कर लीजिए घी से ग्रीस, और बस मैंने 2-4 बूंद ही, ज़्यादा नहीं घी लिया है, ज़रा सा बस आपको फैला लेना है अच्छे से पूरे बटर पेपर पे, चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। और ट्रे ले रहे हैं तो ट्रे पर आप फैला लीजिए अच्छे से। और इससे क्या होगा ना, बटर पेपर से अभी हम बैटर को डालेंगे तो हमें सेट भी करना होगा, को हम दूसरी स्पैचुला से मैं थोड़ा सा फैलाऊंगी, क्योंकि ये वाली स्पैचुला ऑलरेडी चिपक चुकी है बहुत ज़्यादा, और इससे मैं फैला लूँगी। और उसके बाद हम बटर पेपर की ही सहायता से इसको किनारे मतलब इसको एक शेप देना है, कुल मिला के हम वो दे देंगे। तो ये देखिए ऐसे मैंने चारों तरफ से जो बटर पेपर से ही सेट कर लिया है। और प्लीज़ संभल के, ये बहुत गर्म है मिक्स क्योंकि, तो हम संभल के थोड़ा काम करेंगे। चारों तरफ से ऐसे ही कर लेंगे और ज़रूर बनाइए। बस आंवले भी आ भी रहे हैं अच्छे, तो आप ज़रूर बनाइए। अगर आपने अभी नहीं बनाया तो फिर कब बनाएंगे। और आजकल बच्चों में कितनी समस्या हो रही हैं, आइज़ वीक हो रही है, बाल झड़ रहे हैं, तो हर कोई ये खा सकता है, आजकल कॉमन प्रॉब्लम है ये, तो प्लीज़ ज़रूर बनाइए। और ये वाला तरीका तो आपने देख ही लिया है। अब एक दूसरा तरीका है, एक बटर पेपर लीजिए, उस पर घी लगा लीजिए और इसके ऊपर ऐसे रख दीजिए और बेलन से बेल लीजिए, तो इससे भी आसानी से पतला बेल जाएगा हमारा पापड़। और मैं तो यहाँ पे चम्मच की सहायता से इसको बस हल्का हल्का सा पतला कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं कर रही हूँ, और बाकी आपकी मर्ज़ी। और इस बार इसको ज़रूर बनाइए, बहुत इजीली बन जाता है, बस मेजरमेंट परफेक्ट रखेंगे, ये बहुत अच्छा बन के रेडी होगा। अब हम इसको ठंडा होने के लिए 1 घंटे के लिए रख देते हैं, मिलते हैं 1 घंटे बाद। ये ठंडा हो गया है। अब इसको मैं मतलब पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ, नाइफ से, क्योंकि थोड़ा सा टफ हो जाता है काटना। आपके पास अगर नहीं है पिज़्ज़ा कटर तो कोई बात नहीं, जैसे मैं इसमें पिज़्ज़ा कटर में वो लगा रही हूँ ना चीनी, ये मैंने पिसी हुई चीनी ली है, क्योंकि इसका भी हमें अभी यूज करना है। तो कम से कम ½ कप चीनी पीस लीजिए या 1 कप और रख लीजिए, और इसमें नाइफ में या फिर पिज़्ज़ा कटर जो भी लीजिए, इसमें लगा के और कटिंग करते जाइए। उससे ये होगा ना, बीच में जो चिपक रही है वो चिपकेगी नहीं। अब ये सारी जो कैंडी कट हो गई हैं, इनको हम ऐसे इनको लपेट के चीनी में, और ऐसे एक बर्तन दूसरा ले लेंगे, उसमें रखते जाएंगे। आपकी ये मर्ज़ी है, शुगर लगाने से पता और टेस्टी हो जाएगा, बच्चे और मन से खाएंगे, आपका भी मन करेगा। ज़्यादा नहीं, थोड़ा हल्का सा लगा ले, इससे जो चिपचिपाहट है ना इसकी, वो भी ख़त्म हो जाएगी, और अच्छा सूखा सा भी लगेगा उठाने में, मतलब जो चिपचिपाहट होती वो भी ख़त्म हो जाएगी।
और खाने में टेस्टी तो लगेगा ही, क्योंकि वो 4 चाँद लगा दिए चीनी ने। और मैंने ऐसे शुगर पेपर में शुगर में डिप करके रखे हैं लपेट के, और आधे मैं ऐसे ही रखूँगी। तो लीजिए, मैंने सारे ये रख लिए हैं, और ये आधे मैंने बिना शुगर के रखे हैं। तो आपकी मर्ज़ी है, जैसे आप चाहें, ये मेरे ऑप्शन है। और ये आप एक एयरटाइट डिब्बे में रख लीजिए, और 1 महीने तक 2 महीने तक भी आराम से स्टोर करके आप खा सकते हैं। तो मैंने आपको दोनों तरह की कैंडी बना के दिखा दी है, चीनी वाली और बिना चीनी वाली। और लीजिए, स्टोर करके भी रख दिए हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ सपोर्ट करिए। आपकी सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं कर सकती हूँ, और अपनी मेहनत से आपको अच्छे से तो बता ही रही हूँ। इसमें आपको 3 चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला, आंवला आपको एकदम साफ़ सुथरे लेने हैं, और दूसरा, आपको इनको उबालना नहीं है, बस सिर्फ स्टीम करेंगे। स्टीम करने से क्या होगा ना, जो आंवले के पोषक तत्व हैं वो बने रहेंगे। और तीसरा, आपको एकदम धीमी आंच पे इनको पकाना है, गैस की फ्लेम को हमें तेज नहीं रखना है। बस आप इन 3 चीज़ों का ध्यान रखेंगे, आपके आंवला एकदम बढ़िया परफेक्ट बन के रेडी होंगे। आंवला कैंडी बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। जैसे बच्चे टॉफ़ी वगैरह खाते हैं, उसकी जगह पे आप आंवला कैंडी उनको दे दीजिए, और उनके शरीर के लिए भी लाभदायक होंगे। तो इनको आप ज़रूर बनाइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। और अगर आपने अभी तक बेल बटन को प्रेस नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय गाइज।